सोचो अगर ऐसा तुम्हारे साथ हो जाए तो तुम क्या करते? तो एक छोटा लड़का घर लौट रहा होता है। रास्ते में उसे एक किंडर जॉय मिलता है। वो खुशी से उठाकर तुरंत खोल देता है, लेकिन अंदर कुछ भी नहीं निकलता। किंडर जॉय पूरी तरह खाली होता है। लड़का उदास हो जाता है। वो अपने भैया को बुलाता है। उसके भैया आ जाते हैं और ये सब देखकर एक दिमाग लगाता है। जमीन को थोड़ा सा खोदता है और खाली किंडर जॉय को अंदर रख देता है। ऊपर से पानी डालकर दोनों वहाँ से चले जाते हैं। अगली सुबह वापस करते हो, लेकिन आज देखते हैं कौन कौन अपने माँ बाप के लिए सब्सक्राइब और लाइक करता है। तो ये क्या, जमीन से ढेर सारे किंडर जॉय निकल आते हैं, जिसे देखकर ये दोनों बहुत खुश हो जाते हैं। फिर दोनों खुशी से खाने लगते हैं। तुम ऐसा करते या नहीं, कमेंट में बताओ।